अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम जिस मेडिसिन की बात करने जा रहे हैं उस मेडिसिन का नाम है कफ एड सिरप। यह बक्सन कंपनी का सिरप है। जिस व्यक्ति को खांसी की प्रॉब्लम हो, सूखी खांसी की प्रॉब्लम हो, उसके लिए यह सिरप बहुत बढ़िया सिरप है। इसमें कई प्रकार की होम्योपैथिक मेडिसिन मिली हुई है जो कि इस बीमारी को कंट्रोल करती है। इसे एडल्ट को 1 चम्मच सुबह 1 चम्मच शाम लेना है। चिल्ड्रन को आधा चम्मच सुबह आधा चम्मच शाम लेना है। इसकी एमआरपी 90 रुपये है। यह आपको कहीं भी होम्योपैथिक मेडिसिन की दुकान पे मिल जाएगी। आशा करता हूँ आपको मेरा यूट्यूब चैनल पसंद आया होगा। ऐसे ही और होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब